उर्दू टीचर के मज्जत कोई भी हो उसमें तरकीब तब्दील होते रहते हैं और कभी कभी मिट भी सकते हैं बहुत से अल्फाज वक्त के साथ साथ उन मानों में इस्तेमाल होते हैं जिनके लिए वो बने ही नहीं होते लेकिन ये अल्फाज एक दफा राइज आम हो जाए फिर उन्हें तब्दील करना इंतहाई मुश्किल होता है उर्दू जबान में भी बहुत से अल्फाज ऐसे हैं, जिनका इस्तेमाल दुरुस्त नहीं है फिर भी अहले जबान में आम होने की वजह से उनकी दुरुस्तगी काफी मुश्किल नजर आती है मिसाल के तौर पर एक मुहावरा मुलाजा कीजिए धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का इस मुहावरे में जो लफ्ज कुत्ता इस्तेमाल हुआ है दरअसल ये लफ्ज़ कतका था और कतका से मुराद वो डंडा है जो कपड़े धोने के काम आता है कद का वक्त गुजरने के साथ साथ कत्ता बन गया लेकिन मुहावरे में हमने इसे कुत्ता बना दिया इस मुहावरे का पस मंजर कुछ यूँ है कि पुराने वक्तों में कपड़े घाट पर धोए जाते थे और कपड़ों को साफ करने के लिए धोबी एक भारी भरकम डंडे का इस्तेमाल किया करता था जिसको कथका कहा जाता था वो का घाट पर नहीं रखा जाता था ताकि कोई और इसे उठा न ले जाए और घर लाने में बेजा मुशक्कत करनी पड़ती इसलिए धोबी वो का रास्ते में मुनासिब जगह पर छुपा देता और अगले दिन निकाल कर फिर इस्तेमाल करता इस तरह ये कतका न घर जा पाता और न घाट पर रात गुजारता इसीलिए कहते हैं धोबी का कतका न घर का न घाट का जो नए दौर में बिगड़कर यूं बना धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का